This class is on social security. Okay, social security क्या होती है? Social security, that condition of life, social security is that security which is given to you under that social, under those conditions which are called the contingencies of life. And these contingencies of life are those contingencies where either the working capacity is reduced or it is completely finished. Okay? Or it is completely finished. Okay? You start writing. Write few things about social security. क्योंकि introduction तो हो चुका था आपकी class में. You're saying something? ILO defines, ILO, International Labour Organization, ILO defines social security. ILO defines social security as that security, as that security which the society furnishes, furnishes, देती है society, furnishes through appropriate organization. ये तो लिखवा दे. Did you write it? हाँ, और मैं इसको started दे दूँगी, just on my remember. Okay, till where have you written? वो लिखवा दी थी. आपने स्कोप लिखा है ना कि आर द स्कोप ऑफ सोशल सिक्योरिटी. अब स्कोप के नीचे एरो दे दो. तुम लोग ये तो लिखे हो कि पहला सिकनेस है ना. एरो दे दो उस जगह पे कि सिकनेस, मैटर्निटी, डिसेबलमेंट, ओल्ड एज, अनएम्प्लॉयमेंट. हाँ, ओल्ड एज, अनएम्प्लॉयमेंट और डेथ, ये सारा स्कोप है सोशल सिक्योरिटी का. ठीक है, एक एरो दे दो स्कोप की. मैम आपकी आवाज नहीं आ रही अच्छे से. स्कोप
मैम आप म्यूट हैं, आवाज नहीं आ रही आपकी। टू इम्प्रूव मोरल एंड जॉब सैटिस्फैक्शन व्हाट इज द आई एम मेकिंग देम राइट व्हाट इज द ऑब्जेक्टिव ऑफ सोशल सिक्योरिटी ओके टू इम्प्रूव मोरल एंड जॉब सैटिस्फैक्शन वही लिखो वही लाइन है आई एम रिपीटिंग इट टू देम ठीक है टू इम्प्रूव मोरल एंड जॉब सैटिस्फैक्शन दीज आर द ऑब्जेक्टिव्स व्हाई सोशल सिक्योरिटी इज रिक्वायर्ड नेक्स्ट लिखिए वन इम्पॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव ऑफ सोशल सिक्योरिटी is to improve the supply of labors on hazardous and unhygienic work you have not written this right now from here I am not repeating right now ye point miss ho raha hai tum log ka is to improve the supply of labors on unhygienic and hazardous work right on There are a lot of industrial organizations. Where such nature of work is carried out. Where such nature of work is carried out in such situations due to social security In such situations, I'm making you write the objectives of social security. Okay, write down. From where you have left, you copy it down later on. In such situations, due to social security, a large number of persons are attracted. Next point. To minimize absenteeism. To minimize absenteeism and labor turnover. Okay. There are a couple of more objectives that I made them dictate. You can copy it out later on. Okay. Now I'll explain it to you. Ki objectives kya hai? We have talked so much about. Bolo. A hai. Ha, A hai. Dekho. We have talked so much about ki social security kya hoti hai, kya purpose hai, theek hai? But we need to know ki uska objectives kya kya hai, kyun social security diya jana zaruri hai. Pehli baat, I explained it to you.
सोशल सिक्योरिटी में क्यों, क्या ऑब्जेक्टिव है सोशल सिक्योरिटी का? द फर्स्ट पॉइंट इज, आप लोगों में छूट गया है तो डिक्टेशन के साथ आप लिख सकते हैं. द फर्स्ट पॉइंट इज टू कंटिन्यू द इनकम ऑफ एम्प्लॉयर, एम्प्लॉय, टू कंटिन्यू द इनकम ऑफ एम्प्लॉय. ठीक है, अब देखिए सोशल सिक्योरिटी का जो कंटिंजेंसीज थी वो वी डेल्ट विद दैट इन द लास्ट क्लास. सिकनेस, मेटर्निटी, डिसेबलमेंट, डेथ, अनएम्प्लॉयमेंट, ओल्ड एज एंड डेथ एंड वन मोर डिसेबलमेंट. ठीक है, ऐसी चीजों में से फॉर एग्जाम्पल की कोई बीमार हो जाए तो ये बीमारी सिर्फ सर्दी खांसी बुखार नहीं हो सकता है, एक्सटेंड कर सकता है, डेंगू हो सकता है, कोई बेड रिडन हो सकता है फॉर 2-3 months, राइट? वैसे केस में अगर उसको नौकरी से निकाल दिया जाता है तो क्या ये उसके ऊपर दुगनी मार नहीं होगी कि पहला उसको नौकरी से एक तो उसकी तबीयत खराब हो गई जिसकी वजह से उसकी वर्किंग इफिशियंसी चली गई है, कम हो गई है, तब वो ठीक होगा? He is not aware right now. And second, that his income is stopped. Right? Second, that his income is stopped. और उसको अगर नौकरी से निकाल दिया जाए तो क्या ये फेयर है? नहीं है. On ethical ground, this is not fair. That is why social security का एक बहुत important objective ये होता है कि जिस वक्त आप किसी major contingency of life से you're going through, that time to help you with a continued income will be such a savior, right? क्या आप बीमार हैं, आप bedridden हैं, आप 3 महीने ऑफिस नहीं आ सकते हैं, पर फिर भी आपकी employment maintain है और आपका income आ रहा है, ठीक है? क्योंकि अगर कोई बीमार होगा and the employer works on no wage, no work, no wage, आप समझ सकते हैं कि उसकी घर की condition क्या हो सकती है? हम ये होता है ना banking system की, अगर देना है drop तो एक साथ ही ले सकते हैं. This is not for that is called leave without pay. Leave without pay. ये बीमारी के लिए ही नहीं, मतलब education या जो mothers हैं, जो जिन लोगों ने 6 साल तो ये private sector में होता है, private में भी होता है, लेकिन private में देखो government में जो चीज है वो rule बन गया है ना, कि वो rule है. Private में organization to organization थोड़ा differ करता है. ये तो होता होगा ना कि like जिसको education मिलनी चाहिए तो वो एक job ले सकता, उसका job permanent है. हाँ, job permanent नहीं है, job secured है. ये बात secured है, उस post पे कोई और नहीं आ रहा है, नहीं होता है उसको. हाँ, that is leave without pay. तो salary नहीं मिली, but हाँ employment maintain रहती है. ठीक है, तो वैसे बीमारी में income maintain रखने के लिए second objective write down. जिन लोगों ने नहीं लिखा है, एक और डाउट था कि जो सैलरी इन 6 conditions में आएगा वो नॉर्मल सैलरी के इक्वल होगा या कम होगा? इक्वल. लेकिन डिसेबलमेंट में जहाँ होता है, देखिए इनकम आपका जैसे कोई किसी का एक्सीडेंट हो गया तो उसकी एम्प्लॉयमेंट तो मेंटेन है. जैसे अगर गवर्नमेंट में है कोई, अगर डिसेबल हो जाता है कोई, ठीक है, तो उसकी एम्प्लॉयमेंट मेंटेन होती है, तब उसकी सैलरी उतनी ही आनी है. ठीक है, सैलरी उसकी उतनी ही आनी है, अलग से डिसेबलमेंट बेनिफिट मिलता है, बेनिफिट अलग से मिलता है. तो वो होता है कि वेज का जैसे 0.9% या 90%, ऐसे अलग अलग एक्ट में अलग अलग है. लेकिन अगर एक टाइम के बाद वो नहीं आ सकता है ऑफिस तो हाँ कट हो जाती है, आपके सैलरी का 90% दिया जाता है ईएसआई में. 90% तो बहुत हो गया ना मैम, वो इसीलिए तो इतना बड़ा बेनिफिट है. सिकनेस का अलग अलग प्रोविजन है, जैसे ईएसआई में जनरल सिकनेस आती है और एक्सटेंडेड सिकनेस आती है. एक्सटेंडेड यानी कि अगर आप ठीक नहीं हो रहे अपने दिन में तो और 30 दिन या 33 दिन है, 33 डेज आप एक्सटेंड करके छुट्टी ले सकते हैं और उसमें फिर फिक्स्ड है कि वो तो अगर रूल्स बनाए हुए हैं कि हाँ इसके ये गवर्नमेंट का रूल है, तब फिर एक अलग कंडीशन. हाँ, नेक्स्ट यू राइट डाउन. तो गवर्नमेंट का रूल तो हर एक प्राइवेट सेक्टर फॉलो करते भी होंगे, नहीं भी करते भी, या कंपल्सरी फॉलो करना ही होगा. देखो क्या होता है, होता ये है कि जो ईएसआई एक्ट है ना, ईएसआई एक्ट है वो मैंडेटरी सेंट्रल गवर्नमेंट का है, जो हर फैक्ट्री पे लगेगा और हर फैक्ट्री को कवर करना है. तो ईएसआई में क्या है कि वो अप टू 21% 21,000 जिसकी सैलरी है वो वर्कर्स उसमें कवर्ड होते हैं.
ठीक है 21,000। देखो लॉज और एक्ट्स में क्या होता है कि बहुत सारा लूपहोल्स भी होता है। जैसे ये तुमको पता होगा कि 14 साल से नीचे के बच्चे को बेसिक एजुकेशन मिलना चाहिए और जॉब नहीं करना, जॉब नहीं करना है, ये एक क्राइम है ना। छोटे बच्चे को आप चाय के हर दुकान पे छोटे बच्चे को देखते हैं, देखते हो ना चाय की दुकान पे, घर में भी, तो ना घर में भी डोमेस्टिक हेल्पर्स भी, डोमेस्टिक हेल्पर्स भी, किराना शॉप में, अनऑर्गेनाइज सेक्टर में तो छोटा लड़का है और ज्यादा काम करेगा। तो द थिंग इज कि लॉ तो बना दिया गया है पर उसका इम्प्लीमेंटेशन भी उस इंटेंसिटी से होना बहुत जरूरी होता है। जैसे आप ऐसे ही सोच लीजिए कि सीट बेल्ट लगाना, हेलमेट पहनना, ये सब रूल है, ऐसे तो निकल ही जाते हैं लोग कई बार, लेकिन जिस दिन भाई चेकिंग करने पे आती है उस दिन राजा बाजार में फिर लाइन लगी रहती है, गाड़ी की लगी रहती है ना, फिर 5 दिन ऊपर से ऑर्डर आता है कि नहीं नहीं देखना है देखना है, इतना चालान काटना है, बस देखो फिर कैसे पकड़ना शुरू करता है तब सब। तो तब तो फिर ये कम्युनिकेट भी हो जाता है ना लोगों में कि बहुत स्ट्रिक्ट चेकिंग हो रही है, चेकिंग हो रही है, राइट, ऐसा ही होता है। तो वैसी चीज है चाइल्ड एंड एडोलेसेंट 19 Third thing, to prevent social problems in case of contingencies of life. Social problems in case of contingencies of life. अब इस social security को social problems से जोड़ा गया. Can you think of some social problems? Unemployment.
हैरेसमेंट, अच्छा हैरेसमेंट, अदर्स एक बात बताइए, अगर अनएम्प्लॉयमेंट के समय में सरकार इस बात का ख्याल ना रखे कि अनएम्प्लॉयमेंट, अनएम्प्लॉयमेंट इज नॉट जस्ट अ डेटा फॉर इकोनॉमी, ठीक है, अनएम्प्लॉयमेंट का डेटा जैसे कि अभी लास्ट मंथ का 8.2% अनएम्प्लॉयमेंट रिकॉर्ड हुआ, विच वॉज विच मेंट 15 लाख जॉब्स कट हुआ, ठीक है, 15 लाख जॉब्स वॉज कट, ये सिर्फ एक डेटा नहीं है इकोनॉमी के लिए, दिस हैज सम सीरियस सोशल प्रॉब्लम्स आल्सो। अब बहुत नीचे तबके के लोग जो हैं, उनको अगर अनएम्प्लॉयमेंट नहीं दिया जाए, उनको अगर अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस नहीं दिया जाए, या फिर सोशल असिस्टेंस के तहत जैसे मनरेगा वगैरह में काम दिया गया था ना, घर में जो बेरोजगार है उनको काम दिया गया था 500 रुपए एटलीस्ट महीने का, कुछ दिन पहले ये स्कीम चली थी, नहीं दिया जाएगा तो सोसाइटी में अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ेगी। थोड़े ठीक ठाक फैमिली के लोगों को तो ये प्रॉब्लम नहीं होगा, पर आप सोचिए रिक्शा वाला, ठेला वाला, चौल में रहने वाले लोग, मजदूर जिसके 3 बच्चे 4 बच्चे हैं, वाइफ है, जो लोग बस ऐसे ही रोड पे फुटपाथ पे रहते हैं, अगर उनके पास पैसा नहीं आएगा, खाने के लिए तो पैसा चाहिए उनको, भूख तो लगेगी, क्या वो सोसाइटल प्रॉब्लम्स करना शुरू नहीं करेंगे, क्या वो चोरी करना शुरू नहीं करेंगे, चोरी करना शुरू करेंगे, वुमेन पैसा कमाने के लिए दे कैन बी इजिली ट्रिक्ड इनटू प्रोस्टिट्यूशन, ये होता है, ह्यूमन ट्रैफिकिंग का केस बढ़ेगा समाज में, ह्यूमन ट्रैफिकिंग में वुमेन ट्रैफिकिंग और चाइल्ड ट्रैफिकिंग दोनों आता है, ठीक है, बच्चों, बच्चे को कौन बेच देता है बताओ, ये केस सुने हो ना कि बच्चों को बेच दिया जाता है, जो बहुत गरीब होते हैं, अब उसमें आप एक्सेप्शन वो सब छोड़ दीजिए कि कोई बदमाशी से अगर वो कर दिया हो तो वो एक अलग बात है, पर जनरली आप देखेंगे कि बहुत ट्राइबल एरिया जो वो एक्सट्रीमली इम्पोवरिश्ड, वो लोग अपने बच्चों को बेच देते हैं कि भाई ले जाओ कहीं काम पे लगा देना, हर महीने का कुछ पैसा हमको दे दो, कुछ भी पैसा कि वहां पर बच्चा काम करेगा पर खा तो लेगा और यहाँ उसकी फैमिली खा लेगी, तो अगर काम पे लगाए तो भी कुछ हद तक सही होगा उन लोगों को, तो किस वे में ले जाएगा, दे आर समटाइम्स सोल्ड ऑफ विद वन अमाउंट ऑफ लमसम मनी, ये पैसा दे दिया और सेल कर दिया। महाराष्ट्र वगैरह में मिल सब बंद होते थे आज से 40-50 साल पहले, तो मेजर एम्प्लॉयमेंट वही था, उस समय ये सब डिजिटल विजिटल थोड़ी था कि कहीं छोटा से काम पे भी लग जाए, प्राइवेटाइजेशन भी बहुत ज्यादा नहीं था कि ऑप्शन था, मिल्स वगैरह जब बंद होते थे ना और सालों से मजदूर वहां काम करते थे, तो वहां मिल्स बंद होने के बाद ये सारी चीजें बहुत बढ़ जाती थी एरिया में, ये प्रॉब्लम, चोरी, प्रोस्टिट्यूशन, ह्यूमन ट्रैफिकिंग, बच्चे को बेचना, बच्चे को जहर खिला देना, समझ में आई बात, तो इस तरीके से सोशल सिक्योरिटी, अच्छा सोशल सिक्योरिटी आप ये समझ रहे हैं ना कि आप जब ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हैं तो आप इस एक्ट के तहत कवर्ड हैं, आप उस एक्ट के तहत कवर्ड हैं, सोशल सिक्योरिटी दो तरीके की होती है, एक सोशल इंश्योरेंस और एक सोशल असिस्टेंस, ये जो असिस्टेंस होता है ये बहुत गरीब लोगों को दिया जाए, आप सुना बाढ़ पीड़ित एरिया में पैसा डिस्ट्रीब्यूट करना, भूकंप पीड़ित एरिया में पैसा डिस्ट्रीब्यूट करना, इंदिरा गांधी विधवा पेंशन योजना, डिसेबिलिटी के लिए आर्टिफिशियल लिम्स वगैरह प्रोवाइड करना, पेंशन देना बहुत बूढ़े लोगों को, तो जो लोग कवर्ड हैं सिर्फ उनको ही फैसिलिटेट करना, जो लोग अनकवर्ड हैं जो कि एक मेजर मास है उनको अनकवर्ड अगर छोड़ दिया जाएगा तो सोसाइटल प्रॉब्लम्स बहुत बढ़ जाएंगी। ओके, नेक्स्ट पॉइंट, फुल यूटिलाइजेशन ऑफ वर्किंग कैपेसिटी, फुल यूटिलाइज लिखो, full utilization of working efficiency, full utilization of working efficiency on hazardous work, हो गया, देखिए factory में बहुत सारे काम ऐसे होते हैं जो extremely high risk पे होते हैं, बहुत सारे सेफ्टी मेजर्स लेने के बावजूद वहां एक्सीडेंट होता है,
और आप भी सुने होंगे अपने दिस मस्ट बी इन योर ओन कॉग्निजंस आल्सो कि फैक्ट्री में बहुत बुरा एक्सीडेंट हुआ, सुने है ना, हाथ कट गया, पैर कट गया, गैस ब्लास्ट कर गया, भोपाल गैस ट्रेजेडी सुने, एवरीवन मस्ट हैव हर्ड, दिस इज टॉट इन स्कूल, राइट। दिवाली का टाइम आएगा, उसके पहले एक महीने पहले से आपको बहुत न्यूज आने लगता है टीवी में, फैक्ट्री में पटाखा की फैक्ट्री में आग लग गई। देखिए कुछ न्यूज जो टीवी में आ जाता है वो हम जानते हैं, लेकिन उससे ज्यादा नंबर ऑफ न्यूज जो टीवी में आता नहीं है, लेकिन एक्सीडेंट्स आर वेरी कॉमन इन फैक्ट्री। ओके, हजार्डस नेचर ऑफ वर्क मतलब जैसे कि समबडी वर्किंग इन केमिकल फैक्ट्री, इमेजिन ऑल द टाइम यू आर लिविंग एंड वर्किंग विथ केमिकल। पाटलिपुत्र में कोका कोला का प्लांट है, आपको लगता है कि उस प्लांट में कोई गैस सिलेंडर या गैस चेंबर नहीं होगा? हर प्लांट में रहता है, गैस सिलेंडर रहता है, गैस चेंबर रहता है, सब हर फैक्ट्री में रहेगा। गाड़ी की मैन्युफैक्चरिंग हो रही है, वहां वेल्डिंग होगी कि नहीं बताओ? वहां मशीन्स ऐसे ऐसे चलते हैं फैक्ट्री। इमेजिन, जस्ट इमेजिन, यू जस्ट ड्रॉ पैरेलल टू व्हाट यू सी एट होम एंड देन यू कैन अंडरस्टैंड द इंटेंसिटी। घर में मिक्सी चलता है, अब इमेजिन कि आप चलते हुए मिक्सी में हाथ डाल रहे हैं, क्या होगा? उंगली कट जाए, कटेगी नहीं, वो निकल जाएगी, राइट? यही होगा। और ये मिक्सी का स्पीड कुछ नहीं है उसके सामने जो मशीन फैक्ट्रीज में रहती है। देर आर मशीन जिनको ऑफ करने के बाद 5 मिनट कम से कम लगता है ऑफ होने में, 5 मिनट कम से कम लगता है ऑफ होने में। मिल में भी सोच लो कि बस वो तो, हाँ वो बहुत अच्छा एग्जांपल दिया, मिल का जो देखा होगा गेहूं पिसाने के समय में, उतनी सी छोटी सी मशीन, दो ही जगह तो होता है बस, और एक कन्वेयर बेल्ट होता है, वो कितना तेजी से होता है। अब आप समझिए जहाँ स्टील की वेल्डिंग होती है, केमिकल प्लांट में बड़ी बड़े मशीन पे काम होता है, इतना ऊंचा ऊंचा वो पुली से सामान जाता है, कई बार वो लोगों के ऊपर गिर चुका है, चाहे कितना भी सेफ्टी मेजर्स लिया गया वो तो वहीं दब के मर जाएगा। There was a case when a person fell into sulfuric acid tank. बताए थे हम? Imagine. No, not at all. उसमें तो हड्डी कल जाती है, हड्डी कल जाती है ना, वो तो that is called king of acids. Jindal Steel. Did I tell you this example? In the steels, there was a boy who was just 23 year old and he was mechanical engineer. Did I tell you this? There was a boy who was mechanical engineer and just 23 years old. Just hota hai na, 17 mein IEEE nikal liya and then he studied for this. He was so young, 23 years old. And he joined through campus placement, Jindal Steel. Aur safety measures ka kuch idhar udhar hua. And he was dragged into that roller. Wo jo roller mein steel chapta hoke jata hai na, वो शीट होती है ऊपर नीचे, उसको चपटा करके जाती है वो रोलर की इंटेंसिटी ऐसी होती है कि अगर कोई से फॉर एग्जांपल दिस गर्ल इज सिटिंग, यू आर नॉट सपोज्ड टू गेट इनटू दिस मच ऑफ सर्कमफेरेंस। कुछ सेफ्टी मेजर्स का ऊपर नीचे हुआ एंड ही वाज ड्रैग्ड पुल्ड टुवर्ड्स दैट, वो रोलर के अंदर चला गया, चपटा होके निकला, मतलब मर गया ऑब्वियसली, निकलेगा क्या, फ्लैश वगैरह लग गया उसमें, वो तो गर्म हो जाता है ना मशीन चलते चलते, एंड ही डाइड ऑन द स्पॉट। आप इमेजिन करिए ना कि मिक्सी में अगर हम हाथ डाल देते हैं और फिर आप बंद करते हैं तो हाथ बचेगा क्या? तो वो तो वैसी मशीन है जिसमें स्टील को वो चपटा करके निकालता है, रोलर मशीन। सो दीज आर सम रियल लाइफ एक्सीडेंट्स दैट आई सॉ बिकॉज माई ब्रदर वॉज वर्किंग, ही जस्ट हैंडेड ओवर दैट शिफ्ट to him, 5 मिनट पहले उसने वो शिफ्ट हैंड ओवर किया था उस लड़के को। माई ब्रदर वॉज ऑल्सो मैकेनिकल इंजीनियर, सो ही जस्ट गॉट लकी। देयर वॉज ऑल्सो वन रियल लाइफ एक्सीडेंट एग्जाम्पल व्हेन आई वॉज वर्किंग, गैस चेंबर, एक सेफ्टी इंजीनियर था, वो गैस चेंबर डील कर रहा था, गैस लीक हो रही थी कहीं से, तो उसको वो वाल्व चेक करने के लिए बुलाया गया था कि लीक हो कहाँ से रही है, तो काफी देर से वो देख रहा था एंड सडनली द गैस that chamber exploded on his face. वो पहना था मास्क, वो जो
चश्मा वगैरह आता है वो उसने सेफ्टी मेजर्स लिए हुए थे, इक्विपमेंट्स पहने थे, पर ऑफ नो यूज, वो पूरा ब्लास्ट कर गया उसके चेहरे पे। 24 टांका सिर्फ उसके चेहरे पे लगा था, 24 टांका। और जब कट होता है तो उसकी स्टिचिंग होती है, लेकिन जब बर्न होता है तो वो स्किन तो बाहर आ जाती है ना, पूरी स्किन पूरी बाहर आ जाती है। कट इज स्टिल बेटर देन बर्न, लेकिन वो 24 टांका उसको पड़ा था। और हाथ पैर का इंजरी अलग था, फॉर 3 months ही वॉज नॉट सपोज टू, ही कुड नॉट गेट अप द बेड, बट जस्ट सम हाउ हिज लाइफ वॉज सेव्ड, ही कुड हैव डाइड, ही जस्ट गॉट लकी। तो इस तरीके के केस में अगर आपको काम पे भी जाना पड़े और आप अपनी लाइफ पे रिस्क कर रहे हैं और आपको ये लगता है कि अगर मुझे कुछ हो जाए तो मेरे पीछे मेरे परिवार का क्या होगा, हर वक्त आप इस चिंता में रहे, तो आप शायद क्या बिल्कुल अपनी एफिशिएंसी अच्छी नहीं दे पाएंगे। राइट इसका एक छोटा सा एग्जांपल लेकर के देखो। मान लो बट यू कॉन्स्टेंटली हैव दैट फियर कि अगर मुझे कुछ हो जाएगा तो मेरे फैमिली का क्या होगा, मेरे बच्चों का एजुकेशन बंद हो जाएगा, सब कुछ खत्म हो जाएगा। राइट When you have the social security, at least you have the security कि अगर कुछ होता है तो this benefit will be able to take care of my family. ठीक है? Next point, to retain workers at work. Why we say this? Because the amount of social security that you get depends upon the length of your service. ठीक है, आप कितना काम कितना लंबा आप काम करते हैं उस पर डिपेंड करता है। आप ज्यादा सालों तक ऑर्गेनाइजेशन में रहेंगे तो आपको ज्यादा पैसा मिलेगा, ऑब्वियसली, है ना। जैसे पीएफ में होता है कि अगर आप किसी ऑर्गेनाइजेशन में है, आपका पीएफ कटने लगा, प्रोविडेंट फंड 6 महीने से नीचे अगर आप छोड़ देते हैं और तब आप क्लेम करते हैं कि हमको पीएफ चाहिए अपना पैसा, तो आपको सिर्फ आपका कॉन्ट्रीब्यूशन मिलता है जो तुम्हारे पैसे से कटा, तुम्हारी सैलरी से। एम्प्लॉयर का कटा हुआ पैसा जो उसने तुम्हारे नाम पे जमा किया वो देने के लिए ऑब्लाइज नहीं है। लेकिन 6 महीने से 10 साल तक के बीच में अगर तुम नौकरी छोड़ती हो तब तुमको एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय दोनों का पैसा मिलेगा। समझ में आई? इसी तरह से जितना लंबा आप काम करेंगे उतनी ज्यादा सोशल सिक्योरिटी आपको मिलेगी। नेक्स्ट, टू इम्प्रूव मोरल एंड जॉब सेटिस्फेक्शन। सी बीबीएम फर्स्ट ईयर में आप लोग इंडस्ट्रियल रिलेशंस पढ़े होंगे, थोड़ा बहुत इंडस्ट्रियल पॉलिसी पढ़े हैं। हाउ डू यू स्टडी इंडस्ट्रियल पॉलिसी विदाउट इंडस्ट्रियल रिलेशंस? यू मस्ट हैव बैकग्राउंड ऑफ इंडस्ट्रियल रिलेशंस। नहीं है, इंडस्ट्रियल रिलेशंस नहीं पढ़े हैं। एग्जिट पॉलिसी पढ़े हैं? एग्जिट पॉलिसी पढ़े। देखिए, इंडस्ट्रियल रिलेशन का क्या मतलब होता है, ये नाम से ही बहुत क्लियर है। एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय के बीच में जो रिलेशन नेचर ऑफ वर्क की वजह से अराइज होता है, कीप द क्लास टिल हियर, ओके, नेक्स्ट क्लास विल कंटिन्यू।